लव ऑल, मैं हेमा गुप्ता आप सबका स्वागत और अभिनंदन करती हूँ। आइए जानते हैं हार्ट अटैक से बचने के क्या क्या उपाय हैं। होम्योपैथिक मेडिसिन्स के नाम बता रही हूँ मैं आपको, जो तुरंत असर करती हैं। यह एक होम्योपैथिक मेडिसिन है। किसी भी तरह का हार्ट अटैक आता है तो इसमें रामबाण अमृत समान आपातकाल औषधि है, एकोनाइट 200। इसकी सेवन विधि है, इसकी 3-3 बूंद सीधा जीभ के नीचे 5-5 मिनट के अंतराल पर 3 बार दें। इसको देने से इंसान जोखिम से बच जाता है। इसके अलावा ये और भी बहुत सी बीमारियों में काम आती है। दूसरी मेडिसिन है एकोनाइट नैप 30। सर्दी लग जाने पर उदर शूल, पेट में तेज काटने जैसा दर्द, स्पर्श का सहन ना होना, पेशाब कष्ट से और थोड़ा उतरे, पेशाब जो है कष्ट से है ना थोड़ा सा उतरे, ज़्यादा बहका होना, घबराहट होना, बेचैनी और प्यास, सभी बीमारियों में 4-4 बूंद सीधे जीभ पर लें या 1 चम्मच पानी में मिलाकर दिन में 2-3 बार लें। ठंडे होने से चेहरा नीला हो जाना, हाथ पैरों का नीला पड़ना, जुखाम, खांसी, बुखार एकदम से हो जाना, शरद गर्म होना सबसे एकदम इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। अचानक हो जाने वाली बीमारियों में बहुत ही अच्छा काम करती है। साइटिका पेन में भी काम करती है। बच्चों को 2-2 बूंद की मात्रा में दें। डॉक्टर VRC जी बताते हैं कि हार्ट अटैक आने पर तुरंत लाल मिर्च चबाएं या लाल मिर्च पाउडर जीभ पर डाल दें, या वो भी नहीं है तो हरी मिर्च आप चबाना शुरू कर दें। अब वो भी नहीं है तो आप अदरक को लीजिए, अदरक को इतनी चबाइए कि आपके आंसू निकल जाएं, तो आपको फर्स्ट एड मिल जाएगा। उसके बाद आप डॉक्टर से इलाज करा सकते हैं। हार्ट अटैक से बचने के लिए एलोपैथ के डॉक्टर 3 दवाई का मिश्रण एक साथ लेने के लिए कहते हैं। एस्प्रिन, ASPIRIN, एस्प्रिन 325 mg की 1 टैबलेट। क्लोपिडोग्रेल, CLOPIDOGREL टैबलेट 1p 75 mg की 2 टैबलेट लेनी है। तीसरी दवाई है एटोरवास्टेटिन, ATORBASTATIN IP 80 mg। ये 4 टैबलेट हो गई। इन चारों को एक साथ लेनी है तो इंसान हार्ट अटैक से रिलीफ पाएगा। नमस्ते हेमा जी, आपके बताए हुए नुस्खा से मेरी माँ का हार्ट अटैक कंट्रोल में आ गया। उसका 95% ब्लॉक था, 90% ब्लॉक था और 70% ब्लॉक था, तो अब वो मिड ब्लॉक में आ गया है। आपके अनुसार मैंने अपनी माँ का इलाज किया तो अब वो बहुत ठीक है। अक्टूबर में उन्हें हार्ट अटैक आया था, तो आपने बताया था कि सुबह सुबह लौकी का जूस पीना है। इसमें ये काली मिर्च, अदरक, धनिया पत्ती, पुदीना पत्ती, सेंधा नमक मिला के सुबह सुबह जूस पिलाना है। चाय तो बिल्कुल भी नहीं पीनी है। और ये चाय के जगह पे अर्जुन के छाल का काढ़ा पीना है। देसी गाय के घी का सेवन करना है, तो इससे मेरी मम्मी को बहुत ज़्यादा आराम हुआ है। आइए जानते हैं सांस, अस्थमा, ब्लॉकेज को खोलने वाला काढ़ा कैसे बनता है। 2 कप पानी गैस पर रखें। इस पानी को उबाल आने दें। इसमें छोटा आधा चम्मच अर्जुन की छाल का बारीक पाउडर, छोटा आधा चम्मच देसी गुलाब की पंखुड़ी का पाउडर या एक ताज़ा देसी गुलाब की पंखुड़ियाँ डाल दीजिए आप। 2 चुटकी दालचीनी, 3-4 काली मिर्च कूटकर, थोड़ा अदरक का कूटा हुआ टुकड़ा या 2 चुटकी सौंठ पाउडर, 1 या 2 लहसुन की कली छीलकर कूटकर या लहसुन पाउडर, 2 चुटकी पंचलोचन, सभी को पानी में पकाएं। पकाते समय आप फेस पर टॉवल डालकर स्टीम भी ले सकते हैं।
1 कप पानी रह जाने पर छानकर शहद या धागे वाली मिश्री मिलाकर बैठकर सुबह शाम खाली पेट सिप सिप कर पिएं। ध्यान रहे यह काढ़ा खाली पेट पिएं या कुछ भी खाने के 2-3 घंटे बाद पिएं। उसके 1 घंटे तक भी कुछ ना खाएं। ये काढ़ा आपकी सांस की प्रॉब्लम, अस्थमा, ब्लॉकेज, हड्डियां मजबूत सभी के लिए फ़ायदेमंद है। यदि आपको सभी सामान नहीं मिल पा रहा है तो जो सामान उपलब्ध हो उसी को लेकर काढ़ा बनाएं। किंतु अर्जुन की छाल, दालचीनी, देसी गुलाब की पंखुड़ी ज़रूर डालें। काढ़ा बनाते समय जब आप स्टीम लेंगे तो आपको इससे डबल फ़ायदा हो जाएगा। एक तो स्टीम आपने ले ली, दूसरा फिर वो काढ़ा छानकर आप पी सकते हैं। खाली पेट दोनों समय सुबह शाम पिएंगे तो उत्तम औषधि है ये। आप देखेंगे इसमें सांस में आपको बहुत जल्दी फ़र्क आ जाएगा। एक दम्बेल नाम की एक बूटी आती है, इसके 2-3 पत्तों के साथ 2-3 काली मिर्च के दाने रोज़ सुबह खाली पेट चबाएं। ये दमा के और अस्थमा के पेशेंट के लिए रामबाण औषधि है। इनको 7 दिन करके देखें आप निश्चित ही लाभ पाएंगे। ऊपर से गुनगुना पानी पी लें। 1 चम्मच आंवला रस, 2 चम्मच शहद मिलाकर लेने से फेफड़े ताकतवर बनते हैं। खजूर और मुनक्का को चबा चबा कर खाएं। 50 ग्राम अंगूर का रस गर्म करके पिलाएं, दमा के रोगी को राहत मिलेगी। 1-2 चम्मच हल्दी और 1 चम्मच अजवाइन पानी में डालकर उबालें, दमे के आक्रमण से तुरंत आराम मिल जाएगा। अजवाइन और लौंग को थोड़ा सा सेंक लें। एक पतले सूती कपड़े में बांधकर सिर के पास रखकर सोएं। दमा की समस्या से रात को आराम मिल जाएगा। 2 चम्मच मेथी दाना, बीज और 1 कांच के गिलास में रात को भिगो दें। मतलब 2 चम्मच आप मेथी दाना लेंगे, उसको 1 कांच के गिलास में भिगो दें। सुबह इसको उबालें, पानी 1/3 रह जाए, मेथी दानों को चबा चबा कर खा लें और पानी को ठंडा करके पी लें। ये उपाय शरीर के और रोगों के लिए भी आपको फ़ायदेमंद होगा। मेथी दाना जो है शुगर के रोगियों के लिए भी बहुत अच्छा है, अर्थराइटिस प्रॉब्लम के लिए भी बहुत अच्छा है। 50 ml देसी गाय का मूत्र खाली पेट पीना भी बहुत लाभदायक है। पेट के बल सोएं, जब उठें तो बाईं करवट उठें, सीधे या दाईं करवट ना उठें। नाक में 2-2 बूंद गाय का देसी घी या पंचगव्य घृत मिल जाए तो बहुत उत्तम है। सुबह और रात को लेटकर नाक में डालें। नाक को खींचना नहीं है, तेल जाने दीजिए, जहाँ आराम से जाएगा, थोड़ी देर लेटे रहें। गाय का देसी घी और पंचगव्य घृत। कच्ची नारियल की गिरी चबा चबा कर रोज़ 50 ग्राम तक खा सकते हैं आप। सरसों तेल में लहसुन, मेथी, सौंठ, अजवाइन, नीम पत्ता, लौंग, जो भी आपके पास सामान उपलब्ध हो, मंदी आंच पर सारा सामान तेल में डालकर काला होने तक पकाएं। लोहे की कढ़ाई में पकाएंगे तो और भी अच्छी बात है। ठंडा कर छान कर साफ़ बॉटल में भरकर रख लें। इस तेल की मालिश छाती, पीठ, गले, पैरों तले दिन में 3-4 बार करें। जो आपके तेल बनाने का जो सामान निकला है, जो आपने मसाले डाले थे, उसको आप फेंकिए मत। एक सूती कपड़े की पोटली बनाइए और उससे जैसे पहलवान लोग सिकाई करते हैं, तवे पर थोड़ा सा तेल डाल के और उस पोटली को गर्म करके सिकाई कीजिए, तो दर्द में भी आपको राहत मिलेगी। आप करके देखें, निश्चित ही लाभ मिलेगा। धन्यवाद।